टाइटल: गुमशुदा रास्ते। एक छोटे से गांव में रहने वाली दो बहनें, मीरा और स्नेहा, एक दूसरे से बिल्कुल अलग थी। मीरा, जो केवल पढ़ाई में दिलचस्पी रखती थी, अपने सपनों के पीछे दौड़ती थी, जबकि स्नेहा ने हमेशा अपने आप को और अपने गांव को पसंद किया। उनकी मां की मौत के बाद उनकी बातचीत और समझने की कमी और भी ज्यादा बढ़ गई थी। एक दिन मीरा के कॉलेज से लौटते हुए रास्ते में, अंधेरी रात में, उनकी साइकिल का टायर फट गया। उन्होंने सोचा, अब क्या करूं? तभी एक अजनबी ने उन्हें देखा और पूछा, क्या आपको मदद चाहिए? मीरा ने अजनबी से मदद मांगी और अजनबी ने उनकी साइकिल ठीक कर दी। उसने मीरा को उसके घर तक छोड़ने का ऑफर किया, लेकिन मीरा ने मना कर दिया और चली गई। कुछ दिन बाद गांव में एक चोरी की खबर आई। लोगों ने शक स्नेहा पर किया, क्योंकि वो अनजान लोगों से मिलने जाती थी और गांव के माहौल को बदलने की कोशिश करती थी। मीरा ने अपनी बहन की इज्जत बचाने की कोशिश की, लेकिन उसकी बात सभी ने नजरअंदाज की। एक दिन स्नेहा गायब हो गई। मीरा ने उसकी तलाश शुरू की और एक गुमशुदा रास्ता पे चाली गई। हर मिनट गुजारते हुए उसके दिल में और भी सवाल पैदा होते गए। उसने लोगों से पूछा, किसी से मदद मांगी, लेकिन कुछ नहीं मिला। आखिरकार मीरा ने एक छोटे से गांव में पहुंचते हुए एक घर के पास अपनी बहन को पाया। स्नेहा दरवाजे के पास खड़ी थी। उसकी आंखें नम और चेहरे पर अफसोस का इजहार था। मीरा ने स्नेहा को अपने बाहों में भर लिया और दोनों बहनें रो पड़ी। स्नेहा ने अपनी गलती मान ली। मीरा से कहा, मीरा, मुझे माफ कर दो। मैंने तुम्हें और हमारे माँ बाप की यादों को भी धोखा दिया। मीरा ने भी स्नेहा से माफी मांगने की कोशिश की और दोनों बहनें एक दूसरे को गले लगा लिए। गांव वालों ने उन्हें देखा और उनके बीच में फिर से दोस्ती का नया दौर शुरू हुआ। मीरा ने स्नेहा से कहा, बहन, हमें हमेशा एक दूसरे के साथ रहना चाहिए, चाहे जो भी हो। स्नेहा ने मुस्कुराकर सर हिलाया और मीरा के बाल छूते हुए कहा, हाँ, कभी नहीं छोड़ूंगी। इस कहानी का सबक था कि कभी कभी हम अपने सपनों के पीछे इतना दौड़ते हैं कि हम अपने करीबियों को भूल जाते हैं। पर जिंदगी हमेशा दोबारा मौका देती है सबको अपने गलतियों को सुधरने का। बहनों के दरमियान प्यार और समझदारी का रिश्ता कभी कमजोर नहीं होता, बस थोड़ा सा समय और मेहनत चाहिए होता है। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल।